आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम सिकंदर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीम SHO। मेरे प्यारे भाइयों, आज का नुस्खा जो है वो मैं खांसी के लाया हूँ। ऐसे मरीज जो खांसी कर कर के थक चुके हैं और उनको कोई अफाका नहीं हुआ, उनके लिए ये हुब्बे खांसी खांसी की गोलियां हैं जो आप बनाएं और इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। ऐसी खांसी जो सर्दी लगने की वजह से, दिमागी नज़ला ज़ुकाम की वजह से, गर्दो गुबार की वजह से, गर्म सर्द हवा लग जाने की वजह से, खसरा की वजह से, जिगर की खराबी, मैदे की खराबी की वजह से आपको है, या खांसी एक वबाई बीमारी आ चुकी है और आपको खांसी है, तो ये नुस्खा आप इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। चलते हैं अपने नुस्खे की तरफ। नुस्खे का टॉपिक है हुब्बे खांसी। हुब्बे खांसी, इसमें सबसे पहले आपने लेना है मिल्ठी। मिल्ठी का छिलका आपने लेना है, छिली हुई मिल्ठी कह दें उनको, और इसका पाउडर आपने बना लेना है बाद में। मिल्ठी आपने लेनी है जी 5 तोला। नंबर 2 पे आपने लेना है काकर सिंगी। काकर सिंगी मेरे दोस्तों एक ऐसी जड़ी बूटी है जो बहुत, ये खांसी में, नज़ला ज़ुकाम, दमा में एक खास बूटी है। इसके बहुत फ़ायदे हैं, इसलिए आपने काकर सिंगी लेनी है जी 2 तोला ले लें। नंबर 3 पे आपने लेना है जी नशास्ता। निशास्ता आप ले लें 2 तोला। नंबर 4 पे शक्कर तेगाल, ये भी आप 2 तोला ले लें। नंबर 5 पे चीनी है, चीनी आप 20 तोला ले लें। उसके बाद आपने लेना है नंबर 6 पे, आखिरी चीज आपने लेनी है सख्त पुदीना। ये आप 3 माशा कर लें, ये आप 3 माशा ले लें। आपका नुस्खा मुकम्मल है। अब आपने करना क्या है, इसको बनाना कैसे है, बनाने का तरीका, आपने इन सब चीज़ों का अलग अलग बारीक पाउडर बनाना है और सब चीज़ों को मिलाकर गोलियां बनानी है। इसमें थोड़ा सा शहद डालकर बना लें, थोड़ा सा पानी डालकर बना लें। ये आपने इसकी चने के बराबर गोलियां बना लें और खुश्क होने पर महफूज कर लें। मेरे दोस्तों, ये एक ऐसा नुस्खा है जो हमारी तिब पर एक मायानाज नुस्खा है। खांसी के लिए इस तरह असर करता है कि जैसे ही आपको खांसी हो रही है, एक गोली आप मुंह में रखकर इसको चूसें। जैसे ही आप चूसेंगे, आपके गले में जैसे लुआब जाएगा, इंशाल्लाह आपकी खांसी जितनी भी शदीद होगी, आपको फायदा हो जाएगा। ये आप अपने पास रखें, जैसे ही आपको खांसी हो आप एक गोली मुंह में रखें। इंशाल्लाह 1-2 दिन के इस्तेमाल से आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। इसके साथ ही अब मैं इजाज़त चाहता हूँ, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।